नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सचिन कुशवाहा अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप स्वस्थ और खुश होंगे। दोस्तों, हम जैसा कि डेली आपके लिए कुछ न कुछ स्वास्थ्य से जुड़ी हुई जानकारी लाते हैं, तो दोस्तों आज का विषय है स्नोरिंग यानी खर्राटे की समस्या क्या है और इसका निदान क्या है। जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत से लोग नींद के दौरान खर्राटे आने की समस्या से पीड़ित होते हैं, जिसके कारण उनकी नींद तो डिस्टर्ब होती ही है, साथ में आसपास के लोगों की भी नींद डिस्टर्ब हो जाती है, जिसके कारण बहुत समस्या बनती है। इसके अलावा कभी कभी ऐसे लोगों को सांस लेने में भी दिक्कत होती है, नींद के दौरान अचानक नींद खुल जाती है। तो ये एक ऐसी समस्या है जिससे व्यक्ति स्वयं तो परेशान होता है, अपने परिवार के सदस्य भी उसके परेशान हो जाते हैं। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे खर्राटे को दूर करने में सहायक होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। तो दोस्तों पूरा वीडियो देखिए, बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है। आइए दोस्तों डिस्कस करते हैं। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि आज हमारा जो डिस्कशन का जो टॉपिक है वो है खर्राटे आने की समस्या से संबंधित। दोस्तों पहले हम जानेंगे कि खर्राटे की समस्या होती क्यों है। दोस्तों जो हमारा रेस्पायरेटरी ट्रैक्ट है, अगर किसी कारण से वहाँ पे ज़्यादा म्यूकस जमा हो जाए तो इस कारण से खर्राटे की समस्या देखने को मिलती है। इसके अलावा जो सॉफ्ट पैलेट है, अगर वो बहुत ज़रूरत से ज़्यादा अगर रिलैक्स्ड हो जाता है, उसके कारण भी नींद के दौरान जब एयर अंदर बाहर होती है तो घर्षण के कारण खर्राटे की समस्या देखने को मिलती है। तो दोस्तों सॉफ्ट पैलेट के बहुत ज़्यादा रिलैक्स हो जाने के कारण या सर्दी की समस्या या म्यूकस बहुत ज़्यादा रेस्पायरेटरी ट्रैक्ट में इकट्ठा हो जाने के कारण खर्राटे की समस्या देखने को मिलती है। इसके अलावा ऐसे लोग जिनका वज़न बहुत ज़्यादा होता है, मोटापा बहुत ज़्यादा होता है, वहाँ पे भी सांस लेने में कुछ दिक्कत होती है और खर्राटे की समस्या देखने को मिलती है। इसके अलावा दोस्तों कुछ लोगों में जेनेटिकली ये चीज़ देखने को मिलती है कि उनके अगर मदर, फादर और ग्रैंडफादर, अगर उनमें भी खर्राटे की बहुत ज़्यादा समस्या अगर है तो उनमें भी ये समस्या देखने को मिलती है दोस्तों। तो दोस्तों ये थे कुछ मूल कारण जिनके कारण खर्राटे की समस्या बनी हुई होती है। दोस्तों अब हम चर्चा करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बारे में। ऐसी कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन्स हैं जो खर्राटे की समस्या को दूर करने में उपयोगी हैं। दोस्तों पहला, ये जो म्यूकस कफ बहुत ज़्यादा रेस्पायरेटरी ट्रैक्ट में इकट्ठा हो जाता है, जिसके कारण जब हम सांस लेते हैं तो घर्र घर्र की आवाज़ आती है। तो दोस्तों जिसके कारण खर्राटे भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। दोस्तों इस प्रकार की समस्या को दूर करने में होम्योपैथिक मेडिसिन एंटिमटार्ट बहुत ही बढ़िया होम्योपैथिक मेडिसिन है। दोस्तों ये होम्योपैथिक मेडिसिन 6 पोटेंसी से लेकर हायर पोटेंसीज में अवेलेबल होती है, लेकिन जो 30 पोटेंसी एंटिमटार्ट 30 पोटेंसी है वो बहुत ही सेफ है और हेल्पफुल है। और इसका सेवन अगर हम 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम करते हैं तो ये कफ को रिलीज़ करके खर्राटे की समस्या को दूर करने में मदद करती है। इसके अलावा हमें ये ध्यान देना है कि अगर आपको बहुत ज़्यादा कफ है, उसके साथ खर्राटे आ रहे हैं, तो आपको चावल बंद करना पड़ेगा, दूध बंद करना पड़ेगा अगर आप लेते हैं। ये दोनों ही चीज़ें आपके कफ को ख़त्म करती हैं और खर्राटे की समस्या को दूर करने में मदद भी करती हैं। तो दोस्तों एंटिमटार्ट 30 के बारे में हमने बताया।
दोस्तों दूसरी होम्योपैथिक मेडिसिन जो है सिनकोना ऑफिसिनालिस, जिसे चाइना के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों ये होम्योपैथिक मेडिसिन भी जो है खर्राटे को ख़त्म करने में, खर्राटे की समस्या को दूर करने में बहुत ही बढ़िया होम्योपैथिक मेडिसिन है। दोस्तों चाइना जो है सिनकोना ऑफिसिनालिस, इसे 30 पोटेंसी में आप यूज़ कर सकते हैं। 2 बूंद आप इसे सुबह दोपहर शाम सेवन कर सकते हैं और ये जो खर्राटे के कारण होने वाली समस्या है, स्लीप एपनिया, इन सभी समस्याओं से बचाने में मदद करती है। इसके अलावा दोस्तों चाइना होम्योपैथिक मेडिसिन ठंड दे के बुखार आने वाले केसेस में भी उपयोग की जाने वाली होम्योपैथिक दवा है। इसके अलावा अगर बहुत ज़्यादा कमजोरी है तो उसमें भी काम करने वाली दवा है। इसके साथ ही ये खर्राटे को भी दूर करने में इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। इसे 2 बूंद सुबह दोपहर शाम जो है लिया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों थर्ड होम्योपैथिक मेडिसिन दोस्तों है ग्रिंडेलिया। ग्रिंडेलिया होम्योपैथिक मेडिसिन दोस्तों बहुत ही बढ़िया होम्योपैथिक मेडिसिन है, स्पेशली रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पे अच्छा असर करती है और सर्दी को भी कम करती है और जो कफ बहुत ज़्यादा जो है इकट्ठा होता है या थोड़ा थोड़ा कफ जमता रहता है उसको भी दूर कर जो है ये होम्योपैथिक मेडिसिन जो है बहुत बढ़िया काम करती है और ये खर्राटे के लिए बहुत ही अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन है। इसे मदर टिंचर फॉर्म में भी अगर बहुत ज़्यादा खर्राटे आ रहे हैं तो इसे यूज़ किया जा सकता है। मदर टिंचर फॉर्म में आप इसे 10-10 बूंद सुबह दोपहर शाम जो है 1 कप पानी के साथ अगर अपने पेशेंट को देते हैं तो ये खर्राटे में आराम दिलाती है और इसका 30 पोटेंसी भी आप यूज़ कर सकते हैं। 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम आप ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों चौथी होम्योपैथिक मेडिसिन की अगर बात करूं तो दोस्तों कॉस्टिकम होम्योपैथिक मेडिसिन, स्पेशली जैसा कि मैंने बताया कि जो सॉफ्ट पैलेट ढीला हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है, उसका नाम भी सॉफ्ट पैलेट है और बहुत ज़्यादा यानी रिलैक्स्ड हो जाता है, लूज़ हो जाता है, जिसके कारण खर्राटे की समस्या लोगों में होती है। इसके अलावा दोस्तों ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इफ़ेक्ट करने वाली बहुत ही बढ़िया होम्योपैथिक मेडिसिन है। तो दोस्तों ये होम्योपैथिक मेडिसिन जो है खर्राटे की समस्या को दूर करने में ली जा सकती है। 30 पोटेंसी में जो है दोस्तों इसको लेना है, 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम लेना है क्योंकि ये प्रसिद्ध होम्योपैथिक मेडिसिन है, स्पेशली जो है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में बहुत अच्छा असर करती है। लेकिन दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि होम्योपैथिक मेडिसिन जो है उनका एक्शन जो होता है वो मल्टीपर्पस होता है। तो दोस्तों कॉस्टिकम जो है पैरालिसिस के केसेस में भी बहुत बढ़िया होम्योपैथिक मेडिसिन है और मैं अपना अगर एक्सपीरियंस बताऊं तो सर्दी के कारण आवाज़ जो बैठ जाती है, आपने देखा होगा कई लोगों की कि सर्दी खांसी के कारण उसकी आवाज़ बैठ गई, तो वहाँ पे भी हमने देखा कि कॉस्टिकम ने बहुत बढ़िया असर दिखाया है। तो दोस्तों हमने 4 होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में डिस्कस किया जो खर्राटे स्नोरिंग को कम करने में मदद करती हैं। पहली होम्योपैथिक मेडिसिन अगर कफ जम जाने के कारण अगर खर्राटे बहुत ज़्यादा आ रहे हैं तो एंटीमोनियम टार्टैरिकम होम्योपैथिक मेडिसिन जो है बहुत बढ़िया है, इसे 30 पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। दूसरी होम्योपैथिक मेडिसिन दोस्तों चाइना सिनकोना ऑफिसिनालिस, बहुत बढ़िया होम्योपैथिक मेडिसिन है दोस्तों। तीसरी होम्योपैथिक मेडिसिन ग्रिंडेलिया, ये भी बहुत बढ़िया होम्योपैथिक मेडिसिन है, इसे मदर टिंचर के फॉर्म में अपने पेशेंट को दे सकते हैं और 30 पोटेंसी में यूज कर सकते हैं। इसके अलावा कॉस्टिकम होम्योपैथिक मेडिसिन दोस्तों बहुत बढ़िया होम्योपैथिक मेडिसिन है। ऐसे लोग जिनका सॉफ्ट पैलेट बहुत ज़्यादा रिलैक्स्ड हो गया उसको ठीक करके जो है खर्राटे की समस्या में आराम जो है देने में मदद करती है। लेकिन दोस्तों ऐसे लोग जिनका मोटापा बहुत ज़्यादा होता है तो उन्हें मोटापे को कम करने पे भी ध्यान देना होगा। जिन्हें हमेशा सर्दी बनी रहती है तो इसके लिए उनको जो है कुछ परहेज करने होंगे। अपने होम्योपैथिक डॉक्टर को पर्सनली कंसल्ट करके आपको जो है कुछ परहेज और अच्छी होम्योपैथिक दवा लेनी होगी जिससे इस समस्या से आपको आराम मिल सके। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करें। आपका किसी भी प्रकार का सवाल हो
तो ज़रूर पूछें। मेरे वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि हम डेली आपके लिए कुछ ना कुछ हेल्थ से जुड़ी हुई जानकारी लेकर आते हैं। आपका किसी प्रकार का सुझाव हो तो ज़रूर पूछें। और दोस्तों, एक आखिरी बात, हमारा वीडियोस बनाने का उद्देश्य आपकी जानकारी में वृद्धि करना है, आपको जागरूक करना है दोस्तों। लेकिन आपको कोई भी दवा पर्सनली डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही लेना है। हमारा वीडियो बनाने का उद्देश्य आपको जागरूक करना है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। शुभ रात्रि।